हेलो फ्रेंड, आज मैं काफ़ी खुश हूँ क्योंकि मेरे डर्माको के सारे पार्सल आ गए हैं और एक-एक करके हम इसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। एक वीडियो में तो मैं सारी अनबॉक्सिंग नहीं दिखा पाऊँगी क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो मैं इनका इंडिविजुअल अनबॉक्सिंग पार्ट वाइज़ करके मैं डाल दूँगी और सबके बारे में रिव्यू भी देने वाली हूँ, ऑनेस्ट रिव्यू, क्योंकि ये मैंने खुद के पैसों से खरीदा है, कोई भी स्पॉन्सर्ड नहीं है। सो लेट्स सी कि क्या-क्या है। सो ऐसे कंप्लीट वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब माय चैनल।